बहुत समय पहले एक घना और सुंदर जंगल था। वहां तरह तरह के जानवर रहते थे। हिरण, बंदर, सियार, हाथी और सबसे ऊपर था उनका राजा, शेर। वो ताकतवर था, न्यायप्रिय था और जंगल के हर प्राणी का ध्यान रखता था। सालों तक उसने जंगल पर शासन किया, पर समय कभी नहीं रुकता। जो कभी शक्तिशाली होता है वो एक दिन कमजोर भी हो जाता है। शेर अब बूढ़ा हो चुका है। उसकी चाल धीमी है, बाल सफेद हैं, दहाड़ कमजोर है। अब वो वही शेर नहीं रहा जो कभी एक छलांग में हिरण पकड़ लेता था। अब धीरे चलता है। कभी उसकी एक दहाड़ से जंगल कांपता था। अब जानवर उसकी आवाज पर हंसते हैं। शेर धीमी आवाज में बोला, अब कोई मेरी इज्जत नहीं करता। हिरणों का झुंड शेर के पास से बेखौफ गुजरता है। शेर दुखी होकर बोला, कभी ये मुझसे डरते थे, अब ये मुझे बूढ़ा समझकर हंसते हैं। समय ने उसे वो सब दिखाया जो किसी राजा को सबसे ज्यादा दर्द देता है। सारे जानवर एक पेड़ के नीचे सभा कर रहे हैं। बंदर बोला, हमारे राजा बूढ़े हो गए, जंगल की रक्षा नहीं कर पा रहे। हिरन भी बोला, अब नया राजा बनना चाहिए। सियार भाई ने बोला, अब शेर से उम्मीद नहीं रही। सभा में ये सब बातें बूढ़े शेर तक पहुंच गई। वो चुप रहा, पर उसके दिल में तूफान मच गया। शेर अकेले बोला, इतने सालों तक मैंने सबकी रक्षा की और अब जब मैं बूढ़ा हुआ तो सब मुझे भूल गए। शेर की आंखों में आंसू आ गए। जंगल के बीचों बीच एक बड़ा मैदान, सभा लगी है। सभा में तय हुआ कि अब एक नया राजा चुना जाएगा। सभी जानवरों ने बारी बारी से सबने एक जवान बाघ को नया राजा चुना। वो मजबूत, तेज और ताकतवर था। बंदर बोला, अब हमारा नया राजा बाघ होगा। बूढ़ा शेर दूर से ये सब देख रहा था। उसकी आंखों में दर्द था, लेकिन वो शांत रहा। शेर बुलाने लगा, शायद यही प्रकृति का नियम है। जो कल राजा था वो आज सामान्य है और कल कोई और राजा बनेगा। बाघ सिंहासन पर बैठा शेर की गुफा के पास जाता है। बाघ, ओ बूढ़े शेर, अब ये जंगल मेरा है। तेरे समय खत्म हो चुका है। शेर शांत आवाज में बोला, हाँ बेटा, समय हर किसी का बदलता है। राजा बदल सकता है, पर जंगल वही रहता है। बाघ हंसते हुए बोला, तू बूढ़ा है, तेरी बातें अब किसी को नहीं सुननी। युवा बाघ को लगा कि ताकत ही सब कुछ है, पर उसे यह नहीं पता था कि अनुभव की कोई कीमत नहीं होती। एक रात जंगल में शिकारियों का झुंड आया। वे जाल और बंदूक लेकर आए थे। बाघ और उसके सैनिक सो रहे थे। किसी ने कुछ नहीं देखा, पर बूढ़ा शेर दूर से सब समझ गया। शेर धीमे स्वर में बोला, खतरा आ गया है, लेकिन क्या मैं अब भी कुछ कर सकता हूं? बूढ़े शेर ने तय किया कि वो आखिरी बार अपने जंगल की रक्षा करेगा। वो धीरे धीरे शिकारियों के जाल की ओर बढ़ा। शिकारी चौंकते हैं। शिकारी बोला, सावधान, शेर आ गया। बोला शेर दहाड़ा, ये जंगल मेरा घर है, भागो यहां से। शिकारी डर गए और भाग निकले, लेकिन शेर घायल हो गया। शेर खून से लथपथ, लेकिन चेहरे पर गर्व। शेर बोला, अब मैं जा सकता हूं, मैंने अपना कर्तव्य पूरा कर दिया। बाघ दौड़ता हुआ बूढ़े शेर के पास आता है। महाराज, मैंने आपको गलत समझा। आपने अपनी जान देकर हमें बचाया। याद रखो बेटा, राजा वो नहीं जो सिंहासन पर बैठता है, राजा वो है जो अपने लोगों की रक्षा करता है। बाघ ने शेर के पैरों में सिर झुका दिया। पूरे जंगल में सन्नाटा था। सब जानवर झुक गए उस बूढ़े शेर के आगे, जिसने अपनी आखिरी सांस तक जंगल की रक्षा की। कुछ दिन बाद शेर ने आंखें बंद कर ली। जंगल के हर कोने में उसकी दहाड़ की गूंज अब भी महसूस होती थी। बाघ ने उसकी गुफा के पास पत्थर पर लिखा, यहां विश्राम कर रहा है वो राजा जिसने हमें सिखाया, ताकत समय देती है पर सम्मान कर्म देता।